गाइस आज के इस वीडियो में हम आपको अपनी इस नदी को और आगे तक बना करके दिखाने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों की काफी ज्यादा कमेंट आ रही थी कि भाई अपनी इस नदी को फ्लाईओवर के नीचे से निकालो। तो सबसे पहले हम सफेद चूने की मदद से मार्किंग लगाने लगते हैं ताकि हमें नदी की खुदाई करने में आसानी हो। और मार्किंग लगाने के बाद हमारा कल्लू भाई फावड़े की मदद से नदी की खुदाई करने लगता है और इस नदी को हम सीमेंट से एकदम पक्का बनाएंगे। इससे हमारी नदी का पानी बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। और एक साइड की खुदाई करने के बाद हमारा कल्लू भाई इसकी दूसरी साइड की खुदाई करने लगता है और काफी मेहनत के बाद हमारी नदी का खुदाई का काम कंप्लीट हो चुका है और अब इसे सीमेंट की मदद से एकदम पक्का करना है। तो इसके लिए हम सीमेंट का मसाला बनाने लगते हैं और मसाला बनाने के बाद इसे हम एक तसला में भर करके अपनी मिनी सिटी की तरफ चल देते हैं और इस मसाले की मदद से हम अपनी नदी का प्लास्टर करने लग जाते हैं। प्लास्टर करने से हमारी नदी काफी ज्यादा अच्छी लगेगी और इसका पानी भी गंदा नहीं होगा। गाइस अगर आप मेरी तरह अपना खर्चा पानी निकालना चाहते हो तो मेरी बायो में 1 मिनट की लिंक है, आप लिंक पर क्लिक करके मोबाइल नंबर पासवर्ड डाल करके रजिस्टर कर लेना है और इसमें आप कुछ इस तरीके से स्पिन करके विनिंग कर सकते हो, जैसे कि मैं विनिंग कर रहा हूँ। और अगर आप भी मेरी तरह विनिंग करना चाहते हो तो जल्दी से लिंक पर क्लिक करके मोबाइल नंबर पासवर्ड डाल करके रजिस्टर कर लो। और गाइस काफी मेहनत और टाइम के बाद हमने अपनी नदी का प्लास्टर का काम भी कंप्लीट कर दिया और अब आप हमारी नदी का लुक देख सकते हो। हमारी नदी काफी ज्यादा मस्त लगने लगी। अगली वीडियो में हम आपको इसमें कलर करके दिखाएंगे जिससे हमारी नदी और भी ज्यादा मस्त लगेगी।